आसमानी बिजली की एक चमक में औसत कितनी कुव्वत छुपी होती है। दोस्तों, मज़ीद इंटरेस्टिंग वीडियोस की अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करें। इस क्वेश्चन का आंसर 8 सेकंड से पहले हमें कमेंट में बताएं। जवाब 5 करोड़ हॉर्स पावर।